समाजवादी पक्षाचे आदरणीय आमदार अबू आसिम आझमी यांचे नियोजित कार्यक्रम पार पाडले गेलेत संविधान बचाववर कार्यक्रम मार्गदर्शन पर भाषण व कानून बचाव देश बचाव यावर आमदार महोदयांनी आपले मनोगत व्यक्त करीत जनमानसास जागृती निर्माण करण्याच्या प्रयत्नास जनतेने चांगलाच प्रतिसाद दिला असल्याचं बोललं जात आहे उसमें जाकर धर्म के बारे में बात करके लोगों को चाहते उन्होंने आगे कहा है, और मानना याचिका दायर करने वाले वकील निजाम आशा ने अदालत से कहा कि हर दो दिन में ए, एक की घटना होती है देश के बाकी राज्यों में ऐसा नहीं होता ऐसा केवल सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में होता है फिर का ये बात है तो माना याचिका ने कहा कि याचिका रात ने कहा कि महाराष्ट्र में में पिछले महीने कम से कम पचास घटनाएं सामने आई है ये घटनाएं वो है जो अखबार में छपी है मीडिया में आई है उसके अलावा बहुत सारी घटनाएं जो मीडिया में नहीं आई है पूर्व पीठ के पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू अटल बिहारी वाजपेयी हो क्या ना जस्टिस कह रहे हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी साहब जवाहरलाल नेहरू साहब जब भाषण करते थे तो लोग दूर दूर से अपने किराए से आते थे उनका भाषण सुनने के लिए लेकिन आज भाषण कोई बात ऐसा भाषण होता है वो तो सिर्फ नफरत होता है सुनवाई के दौरान जस्टिस साहब तो सॉलिसिटर जनरल सुधा तुषार तो को तो बहुत डांड सुनाए उन्होंने कि ये क्या हो रहा है महाराष्ट्र के अंदर लेकिन कहीं भी इस पर रोक नहीं लगाई जा रही है साथियों इसमें जो है तो जो जस्टिस ने कहा उन्होंने कहा कि राज, राज लगता नपुसक हो गया नपुसक लफ्स कितना बदनाम करने वाला लफ्स है कि स्पीड पे सरकारें नकुसक